हेलो फ्रेंड्स, मैं आरतीज फूडी मील्स में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं इम्यूनिटी बूस्टर आयुष काढ़ा बनाने जा रहे हैं। देखते हैं उसके लिए क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी। 2 इलायची ली है मैंने यहाँ पर, 4 लौंग ली हैं, 7 से 8 काली मिरी ली है, एक दालचीनी का टुकड़ा है, 1 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, 7-8 मैंने यहाँ पर तुलसी के पत्ते लिए हैं और थोड़ा सा गुड़ लिया है यहाँ पर, और 2.5 कप मुझे पानी लगेगा। गैस गर्म हो चुका है, मैं उसमें 2.5 कप पानी डाल दूंगी। 2 कप के हिसाब से हम काढ़ा बना रहे हैं, 2 लोगों के लिए। 2.5 कप मैंने पानी डाल दिया है। पानी गर्म हो रहा है, तब तक हम हमारे मसाले कूट कर तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर इलायची डाल दी है, लौंग, काली मिरी, दालचीनी और हमारा अदरक का टुकड़ा हम थोड़ी देर बाद ऐड करेंगे। इसको कूट लेंगे अच्छे से। आप देख सकते हैं मसाले मैंने दरदरे कूटे हैं, ज़्यादा बहुत बारीक नहीं किया है, वरना काली मिरी का जो तीखापन है वो गले में लगता है। पानी हमारा गर्म हो चुका है, हमारे कूटे हुए मसाले हम उसमें ऐड कर देंगे। पानी हमारा उबलने लगा है, तुलसी की पत्तियां डाल देंगे। अदरक जो हमने कद्दूकस कर ली थी उसको भी ऐड कर देंगे और गुड़ ऐड कर देंगे। गुड़ को ऐड कर देना है और उबलने देना है। उबलते हुए इसको 2 मिनट हो गए हैं। अब जो हल्दी थी हमारी 2 चुटकी, वो भी ऐड कर दी है। उसे थोड़ी देर और उबलने देना है और फिर हम गैस बंद करके इसे छान लेंगे। हमारा काढ़ा रेडी है, हम इसे अब छान लेते हैं और इसमें ऐड करेंगे नींबू। नींबू से ये बहुत टेस्टी हो जाता है और हमें विटामिन सी भी मिलता है। रेडी है हमारा काढ़ा पीने के लिए। आप भी पीजिए, औरों को भी पिलाइए और फिट रहिए, तंदुरुस्त रहिए, सेफ रहिए। थैंक यू। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू।